दोस्तों, आप अपने आसपास कई पशु पक्षियों को देखते ही हैं और हमारी प्रकृति ने कई सारे पशु पक्षी बनाए हैं जो काफ़ी सुंदर भी हैं। लेकिन क्या आप किसी ऐसे पक्षी को जानते हैं जिसे अगर आपने हाथ तक भी लगा दिया तो वो उसी समय मर जाएगा? अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। तो ऐसा पक्षी जिसे हम हाथ लगाएं और वो मर जाए, उस पक्षी का नाम है टिटौनी। जी हाँ, टिटौनी एक ऐसा पक्षी है जिसे अगर हमने हाथ लगाया तो उसी समय मर जाएगा। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।